रोज वही मैदा ब्रेड खाकर बोर हो गए क्या? तो ले आइए ये राइस केक जो कि बना है ब्राउन राइस से और इसमें है 0 शुगर, 0 फैट, 0 सॉल्ट एंड 0 कोलेस्ट्रॉल। आप इसे अपनी मनचाही टॉपिंग्स के साथ खा सकते हैं। यहाँ पर मैंने जैसे जैम और स्ट्रॉबेरीज लगाए हैं, और अगर आप हैं हेल्थ फ्री तो आप इसे पीनट बटर एंड बनाना के साथ भी खा सकते हैं। और अगर आपके घर में है बच्चे तो वो बहुत खुश होने वाले हैं, क्योंकि आप इस पे चॉकलेट और जैम्स लगाकर बच्चों को दे सकते हैं। ये राइस केक आप अपनी नज़दीकी ग्रोसरी शॉप से खरीद सकते हैं और ये अमेज़न पर भी अवेलेबल है।